देश में गरीब और मिडिल क्लास यात्रियों को भारतीय रेलवे ने बड़ा तोहफा दिया है। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने खुशखबरी देते हुए बताया है कि अगले 2 सालों में 50 नए अमृत भारत ट्रेनें बनाई जाएंगी। इन ट्रेनों को पिछले ट्रेनों से ज्यादा फीचर्स के साथ बनाया जा रहा है। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने कहा कि अमृत भारत ट्रेन के द्वितीय संस्करण में मॉड्यूलर शौचालय, आपात ब्रेक प्रणाली और उन्नत डिजाइन जैसे 12 बड़े सुधार किए गए हैं तथा अगले 2 वर्ष में इंटीग्रल कोच फैक्ट्री आईसीएफ में 50 ऐसी रेलगाड़ियां बनाई जाएंगी। रेल मंत्री ने आईसीएफ के महाप्रबंधक यू सुब्बा राव के साथ फैक्ट्री का निरीक्षण करने के बाद कहा कि तमिलनाडु सरकार को लोगों की सेवा को राजनीति से ऊपर रखना चाहिए तथा केंद्र और उनका मंत्रालय लोगों के कल्याण की खातिर कदम उठाने के लिए प्रतिबद्ध है।